हे गाइस, आपने ट्राई किया है ये पॉपकॉर्न वाला जो हैक है, जो बहुत ही वायरल हुआ है? यहाँ पर क्या करते हैं अपन ना, गैस का फ्लेम ऑन करके यहाँ पर हम गैस के ऊपर रखेंगे सिल्वर फॉइल, उसमें यहाँ पर हम पॉपकॉर्न डालेंगे, थोड़ा सा नमक और घी डाल के इसे लो फ्लेम पे बढ़िया से पकाएंगे। और ये हैक सच में बहुत ही बढ़िया था। मुझे लगा पॉपकॉर्न नहीं बनने वाले, बट यहाँ पर तो पॉपकॉर्न फूट फूट के कढ़ाई से बाहर आने लगे। मतलब बोले कि मुझे बाहर निकालो, यहाँ पर क्यों रखा है। मुझे तो बहुत पसंद आया। आपको कैसा लगा?